Z। वेलकम बैक मॉम। मैं वापस आ गया, बोलो बेटा। अब ठीक है। एक्शन कामिन नन एक्शन कामिन नन। दुश्मनों को हराने से पहले मैं भी इसे जरूर खाता हूँ। अरे तुमने अभी तक कपड़े नहीं पहने? ये गाना ऐसे नहीं है। हाँ? ओह, एक्शन कामिन नन। ये कौन सा वाला गाना है? ये तो मैंने पहले कभी नहीं सुना। ये गाना एक एड में था, तुमने नहीं सुना क्या? नहीं, मैंने ऐसा गाना कभी नहीं सुना, लेकिन आपने सुना है, अब मुझे भी सुनना पड़ेगा। अरे ये गाना सुनना इतना जरूरी है क्या? पहले जाकर कपड़े पहन लो, खाना खा लो, फिर सुनना। यहाँ भी नहीं आ रहा है, यहाँ भी नहीं। वो कौन से चैनल पर आया था? अरे शिनचैन, वो ऐड तो हर चैनल पर आ रही है, तुम कभी भी देख सकते हो। पहले जाकर अपने कपड़े तो पहन लो। क्या मेरी बात सुनाई नहीं दे रही तुम्हें? पर अब तो कितनी देर हो गई है, वो अभी तक नहीं आया। शिनचैन, अभी 5 मिनट ही तो हुए हैं तुम्हें टीवी देखते हुए। एक बात बताइए मॉम, उस एड में एक्शन कामिन कैसा लग रहा था? मुझे कुछ याद नहीं। प्लीज याद करने की कोशिश कीजिए ना। मैंने कहा ना, मुझे याद नहीं आ रहा। पर आपको गाना तो याद था ना? हाँ, गाना तो आसानी से याद हो जाता है। एक्शन कामिन नन। और पता है, गाने के दौरान वो एक्शन भी कर रहा था। एक्शन कामिन नन। एक्शन कामिन नन। एक्शन किक ऐसी होती है मॉम। ओ हाँ, ऐसे। मॉम रहने दीजिए, आप ये बिल्कुल भी नहीं कर पाएंगी। मुझे ऐसा करना भी नहीं है, मैं तो बस तुम्हें बता रही थी, समझे? उसमें और क्या क्या हुआ था? हैं? क्या हुआ था? इतना ही तो हुआ था। पर आपने आगे भी कुछ गाया था। अरे हाँ, याद आया। मैं दुश्मनों को हराने से पहले इसे जरूर खाता हूँ। वैसे तो बिल्कुल नहीं हंसता। मैं तो बस तुम्हें बता रही थी शिनचैन। हाँ? अरे हिमाबारी, तुम इतनी जल्दी उठ गई? मैं तुम्हारे लिए जूस लाती हूँ। और अब रुकते हैं एक छोटे से ब्रेक के लिए। हिमावारी उठो। अरे क्या हुआ? ब्रेक के बाद आपका फिर स्वागत है। ला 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 ला। मैं एक्शन कामिन का ऐड नहीं देख पाया मॉम। क्यों नहीं देख पाए शिनचैन? हिमावारी ने रिमोट से चैनल चेंज कर दिया था। क्या? इस रिमोट पर बैठकर। बेटा ये छोटी है, इसे पता नहीं चला होगा, तुम्हें ऐसा नहीं कहना चाहिए। अरे नहीं, लगता है आज मैं वो ऐड नहीं देख पाऊंगा। मुझे एक्शन कामिन का ऐड देखना था मॉम। ये भी ना। क्या आप हिमावारी को समझाएंगी कि वो फिर से ऐसा ना करे? कैसे समझेगी, ये अभी छोटी है। छोटी है तो उसे अपने बड़े भाई की बात माननी चाहिए। बस बस, बहुत हो गया, अब शांत हो जाओ शिनचैन। चलो खेलते हैं। देखो, कजामा और तुम्हारे बाकी दोस्त तुम्हें बुलाने आए हैं, जाओ उनके साथ जाकर बाहर खेलो, तुम्हें अच्छा लगेगा शिनचैन। ठीक है, मैं बाहर खेलने जा रहा हूँ। क्या तुम आराम से नहीं बोल सकते? जब तक मैं वापस आता हूँ हिमावारी को सुला देना। हिमावारी अभी अभी तो सोकर उठी है, इतनी जल्दी दोबारा कैसे सो जाएगी? हाँ, क्या तुमने अभी तक वो ऐड नहीं देखी? मैं किसी वजह से वो ऐड नहीं देख पाया मसाऊ। वो तो बहुत बार आती है। कजामा, तुम भी एक्शन कामिन देखते हो, लेकिन तुम तो कहते हो वो छोटे बच्चे ही देखते हैं, तो तुम्हें उसके ऐड के बारे में कैसे पता चला, बताओ? वो हर चैनल पर आती है। वो ऐड हर थोड़ी देर में आती रहती है। सच में? बहुत अच्छी ऐड है वो, जो मैंने नहीं देखी। एक्शन कामिन। ऐसा लगता है एक्शन कामिन ने मेरे साथ धोखा कर दिया। तुम भी हद करते हो। शिनचैन, शाम को जब प्रोग्राम खत्म होता है तब वो जरूर आती है। क्या सच में? और जानते हो शिनचैन, शाम को तो गाना पूरा आता है। ऐसा है तो मैं खुशी खुशी खेल सकता हूँ। मुझे ये बॉल दे दो। शुक्रिया। ये शिनचैन भी ना। ओह, कितना भारी था ये। वैसे आज तुम्हारा भाई साथ नहीं गया तो देखो कितने अच्छे से शॉपिंग की है हमने। अब मैं घर जाकर एक्शन कामिन की ऐड देखूंगा। वाह, ये है एक्शन कामिन की नई नूडल्स। आज डिनर के लिए मैं इसे ही बनाऊंगी। शिनचैन इसे देखकर खुश हो जाएगा। अरे क्या हुआ हिमावारी, गिर गई? कोई बात नहीं, मेरी प्यारी बिटिया हिमावारी रोती नहीं है।
क्या कहा? आपकी बहन आ रही है? आपने उसके बारे में कभी बताया तो नहीं मुझे? हाँ, वो बहुत सालों बाद मुझसे मिलने आ रही है। मैं चाहती हूँ कि तुम भी उससे मिलो। तुम मिलोगी ना? जरूर। एक्शन का मेन। मैं एक्शन का मेन की ऐड देखूंगा। अरे मामा हिमावारी कहाँ गई होंगी? चलो उन्हें ढूंढता हूँ। मॉम, कहाँ हो हिमावारी? लगता है मॉम हिमावारी को कहीं बाहर लेकर गई हैं। ठीक है, मैं शांति से एक्शन का मेन की ऐड देख लूंगा। लगता है ऐड आने ही वाली है। मैं इसे साथ साथ रिकॉर्ड भी कर लूंगा ताकि मैं इसे बार बार देख सकूं। एक वीडियो को रिकॉर्ड कैसे करते हैं? अरे हाँ, दोनों को एक साथ ऑन कर देता हूँ। रिकॉर्ड का बटन दबाता हूँ। अरे भाई, ये वाला एपिसोड तो मैंने मिस कर दिया था। अब देख लेता हूँ। मैं आ गई। आंटी की बहन से मिलकर तो बहुत ही अच्छा लगा। अरे शिनचैन, तुम वापस आ गए? एक्शन का मेन। अरे नहीं, मैं खाने की चीजें तो फ्रिज में रखना ही भूल गई। अरे नहीं, मैं ऐड देखना तो भूल ही गया। अरे वाह मित्सी, आज के डिनर में ये सब है। हाँ हैरी, आप खाना शुरू कीजिए ना। काश कि मैं वो आइए। ऐड देख पाता। कौन सा वाला ऐड बेटा? ये वाला एक्शन का मेन स्पाइसी नूडल। अरे ये क्या? इसे तो मैंने छुपा कर रखा था। इसमें एक्शन का मेन है, इसलिए मैंने इसे नहीं फेंका। इसमें तो कुछ इनाम के बारे में भी लिखा है। अच्छा, जरा दिखाओ मुझे बेटा। लीजिए। आपको एक्शन का में नूडल बोल मिलेगा। वाह। अरे वाह, मैं इसमें जरूर हिस्सा लूंगा। अच्छा हुआ तुमने इसे फेंका नहीं। हैरी, आपने ध्यान से नहीं पढ़ा? इसके 10 खाली पैक इकट्ठा करेंगे तभी आप हिस्सा ले सकते हैं। इसका मतलब हुआ कि अगले कुछ दिनों तक हम इसे ही खाने वाले हैं। तभी तो मैंने इसे शिनचैन से छुपा कर रखा था। एक्शन का मैन नूडल खाते हैं वो चाउमीन। स्वादिष्ट और मजेदार नूडल्स। दुश्मन को हराने से पहले मैं भी ये खाता हूँ। ब्रेक के बाद स्वागत है। आखिरकार मैंने ये ऐड देख ली। आज मॉम घर वापस आएंगी।